नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं विलेज वाला यूट्यूब चैनल। और आज हम आपको दिखाएंगे एक वॉशिंग मशीन से अगर पानी ना निकले तो क्या करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसको खोल लेंगे हम। इसको खोलने के बाद इसको ऐसे निकाल लेंगे। ऐसे निकालने के बाद ये 4 पेंच लगे हुए हैं, ये पेंच खोल लेंगे। ये मैंने पहले ही खोल लिए थे, अभी आपको दिखा रहा हूँ। आपकी वॉशिंग मशीन में भी ऐसे ही पेंच निकलेंगे 4। चारों पेंच खोलने के बाद इसके अंदर ये लॉक है 4, इस लॉक को हटाएंगे। ये लॉक हटाने के बाद ये बाहर आएगा और इसको ऐसे निकाल लेंगे। ये देखो, ये पानी अभी पानी निकला। और ये देखिए इसके अंदर कितना गंद था, ये सारा गंद इसके अंदर फंसा हुआ था और अब ये सारा पानी निकल चुका है। देख सकते हो आप ऊपर साइड का पानी, ये देखो ये सारा पानी निकल चुका है। इसी साइड। तो अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जो इसके रुकने का कारण है वो क्या है, वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। ये देखिए ये किस लिए रुका हुआ था। ये इसके अंदर क्या निकला, पैसे निकले इसके अंदर। ये देखिए 2 3 4 ये हमारी जेब में रह जाते हैं और ये पैसे निकलते हैं। फिर ये इसी की वजह से रुका हुआ था। 1 रुपया और ये 5 रुपये हैं और ये 2 रुपये हैं और ये फिर 5 रुपये हैं। ये हमारी जेब में रह जाते हैं जो कि कपड़े धोते समय निकल जाते हैं और फिर ये इसके अंदर पाइप के अंदर फंस जाते हैं, जिसके कारण पानी रुक जाता है और पानी रुकने से हमारी मशीन जाम हो जाती है। तो अगर आपकी भी मशीन ऐसे ही रुक जाती है तो ऐसे खोल के आप साफ़ करें। साफ़ करने के बाद जो ये हमारा, इसको अच्छी तरह से धो लें। धो के इसको भी अच्छी तरह से धो लें। धो के इसको जैसे निकाला था आपने वैसे ही फिट करें। इसको फिट करने के बाद आप इसको फिर आप कपड़े धोगे तो पानी निकालोगे, आपका पानी नहीं रुकेगा। पानी जैसे आप बटन ऑन करोगे तो आपका पानी निकल जाएगा। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का ऑल को सेलेक्ट कर लीजिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।